चिकन भुना मसाला। जी हाँ, आज हम बनाएंगे चिकन भुना मसाला। तो इस वीडियो को एंड तक देखिए। अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ अनन्या और आप देख रहे हैं अनन्या की रसोई। तो चलिए बनाते हैं ये मज़ेदार डिश।